दोस्तों ऑडियो, लव ऑफ ऑडियो, ऑडियो का प्यार पता नहीं मैं कैसे आपको एक्सप्रेस करूं। ये वीडियो जो है मैं आपको हर चीज इन डिटेल में आपको बताऊंगा दोस्तों। ये अपने आप में एक जर्नी था विद द कस्टमर जो फर्स्ट टाइम हमारे पास आए थे विद अ सिंपल रिक्वायरमेंट कि ही वांटेड टू हैव अ गुड बेस इन द कार। दोस्तों जब हमने गाड़ी को इंस्पेक्ट किया उसको हमने देखा, इसके अंदर ऑलरेडी बोस के स्पीकर्स लगे हुए थे, बोस का वूफर लगा हुआ था। हमने उनको एक बजट लेवल के हिसाब से ब्रेक्सटॉन का सिंपल सा वूफर, एक्टिव वूफर जो मर्ज कैटेगरी में आता है, इस कार के अंदर हमने इंस्टॉल किया और वहां से ये जर्नी शुरू हुई है इन 3 डिफरेंट स्टेजेस। तो फर्स्ट स्टेज में जब हमने इसमें मर्ज का वूफर इंस्टॉल किया था जो कि एक स्पेस सेवर वूफर है, एक्सपीरियंस वाज मच बेटर देन द स्टॉक वूफर बिकॉज जो स्टॉक वूफर आया था फ्रॉम बोस वाज अ सिंपल 5 इंचेस वूफर जो कंप्लीटली हाइड अवे था और उसका जो बेस मिलना चाहिए था वो हमें मिल नहीं रहा था। हमने इसमें लगाया है मर्जर का वूफर, एक्सपीरियंस ऑफ बेस वाज मच बेटर। बट इस दौरान कस्टमर के साथ में हमने काफ़ी सारे कॉन्वर्सेशन किए कि अरे यार ऑडियो क्या होता है, ब्रांड्स क्या होते हैं, स्पेसिफिकेशंस क्या होते हैं, पावर क्या होता है, स्टेजिंग क्या होता है, वायरिंग क्या होता है, इंस्टॉलेशन प्रोसेस क्या हो रहा था। तो इसमें काफ़ी सारी हमने कस्टमर से डिस्कशन किया। इट वॉज नॉट एनी प्लान टू अपग्रेड एनीथिंग बट जस्ट काम चल रहा था, समय था और एजुकेट हमको करना था। जैसे हमने इस कार को डिलीवर किया विद द सबवूफर ऑन, कस्टमर वाज वेरी हैप्पी। बट बिलीव मी, ये पूरे कॉन्वर्सेशन में ही कुड नॉट स्लीप फॉर कपल ऑफ डेज एंड ही वाज बैक अगेन वन फाइन डे अर्ली इन द मॉर्निंग कि भाई मेरे गाड़ी को कुछ स्पीकर्स भी सजेस्ट करो। फिर हो गई शुरुआत हर चीज इन डिटेल एक्सप्लेनेशन कि क्यों ऑडिशन, फर्स्ट क्वेश्चन, व्हाई ऑडिशन, व्हाई ऑप्शंस ऑफ ऑडिशन, सेकंड क्वेश्चन, द रेंज ऑफ ऑडिशन, थर्ड क्वेश्चन। तो हमने इन डिटेल हर चीज को हमने उनको एक्सपीरियंस दिया, हर चीज का एक्सप्लेनेशन उनको डिटेल में दिया। तब जाके उन्होंने ऑडिसन वोचे 2 जो न्यूली लॉन्च प्रोडक्ट है पैन वर्ल्ड, इट्स एन अमेजिंग सेटअप, इस कार के अंदर हमने चूज किया फॉर फर्स्ट स्टेज। सो इस वीडियो के अंदर आप देखेंगे ऑडिसन के पूरा इंस्टॉलेशन का प्रोसेस। साथ ही हमने इसमें आप देखेंगे कि हमने इसमें के ओरिजिनल बोस के स्पीकर्स निकाल दिए और हमने इसमें इंस्टॉल किया है ऑडिसन के वोचे 2 लाइनअप जो टॉप ऑफ द लाइन प्रोडक्ट है, वो हमने इस कार में इंस्टॉल किया है विथ प्रॉपर 2 लेयर डैम्पिंग। लेकिन जैसे आप सभी जानते हो दोस्तों, क्रेटा में आता है फ्रंट सेंटर स्पीकर्स, क्रेटा में आते हैं कोएक्सियल स्पीकर्स इन द रियर डोर्स और फ्रंट में कंपोनेंट स्पीकर्स आते हैं। हमने वैसा का वैसा ही इसके अंदर रिप्लेस किया है। बट हमें जो मज़ा आना चाहिए था, जो ऑडिसन वोचे 2 का जो ब्रांड था, जो स्पेक्स था, वो किधर तो भी हमें शॉर्ट लगा। सेम समय में हमने इसमें 4 चैनल एम्पलीफायर भी ऐड कर दिया ताकि उसके जो साउंड क्वालिटी है वो थोड़ा सा एनहांस होए, थोड़ा सा बेटर फील होए। ये पूरा इंस्टॉलेशन करने के बाद बिलीव मी, आई वाज नॉट वेरी हैप्पी, कस्टमर वाज फीलिंग वेरी गुड बिकॉज साउंड वाज बेटर देन द एग्जिस्टिंग वन। बट अगेन द स्टोरी बिगिन फ्रॉम द सेम प्लेस। वी हैव एक्सप्लेन्ड हिम कि सर you need to fix a DSP, you need to power your mid bass and your coaxial speakers properly to get the optimum output। जब पूरा डिटेल में हमारा डिस्कशन हुआ, customer had wait for 15-20 days, probably a month he has waited, and one fine day again early in the morning he was at the stores asking for a complete detail, and yes friends, there where the challenge began।
सो यहाँ से शुरू हुआ पूरा चैलेंज। सबसे बड़ा चैलेंज था ब्रिक्सटन के वूफर में से बेस्ट ऑफ बेस्ट बेस निकालना, प्रॉपर मिड रेंज हमें लगाना था, स्पीकर्स के अंदर से हमें प्रॉपर मिड बेस निकालना था। पीछे का जो स्पीकर्स था जो हमने कोएक्सियल यूज किया हुआ है, दैट वाज आल्सो एन एक्टिव कोएक्सियल, जिसके अंदर हमें ट्वीटर्स और मिड बेस दोनों की फैसिलिटी थी। तो हमारे पास बहुत सारे चैलेंजेस थे टू गेट द बेस्ट रिजल्ट आउट ऑफ इट। और एक बहुत बड़ा चैलेंज हमें था, कस्टमर का बर्थडे वाज देयर विद इन द बिटवीन स्लॉट ऑफ अस। वी कुड नॉट डिलीवर हिम, वी आर एक्सट्रीमली सॉरी, बट वी वर लेट बाय 1 day. Ultimately we could make an arrangement to deliver the car on the very next day. But प्रोफेशन जो था, जो हमारा कॉन्सेप्ट था, जो हमारा पूरा फोकस था, दैट वाज अ नीट एंड क्लीन वायरिंग, नीट एंड क्लीन लेआउटिंग, creating a proper pods, giving a proper elevation for the mid-range, for the tweeters to get the correct level of sound, doing a proper RTA, doing a proper tuning. This was all the challenges, one behind the other. We took into consideration, tick every block, and the final results. Customer was speechless when he saw this audio setup, when he had a birthday cake blast. He was just laughing. The output was stunning, performance was stunning, absolutely pinpoint perfect clarity setup here. What he was expecting, it was one step above that. Believe me friends, we are a true people who give you a perfect sound solution and an experience for your car. Yes, what we buy from you is the time, and what we deliver you is perfection. तू पास है मेरे पास है ऐसे, मेरा कोई एहसास है जैसे। तू पास है मेरे पास है ऐसे, मेरा कोई एहसास है जैसे। हाय मैं मर ही जाऊं जो तुझको ना पाऊं, बातों में तेरी मैं रातें बिताऊं। होठों पे लम्हा लम्हा है नाम तेरा है, तुझको ही गाऊं मैं, तुझको पुकारूं। सैयारा तू तो बदला नहीं है, मौसम जरा सा रूठा हुआ है। सैयारा तू तो बदला नहीं है, मौसम जरा सा रूठा हुआ तेरे कोलो मैनू सौ मिलदे सी, एवें नी तैनू बेवजह मिलदे। तेरे च कोई गल ऐसा है वा, हाँ सी तैनू तां मिलदे। मैनू पता नहीं हुंदा सुकून की, तैनू मिले तां पता लग्या। मिट गई मेरी सब तन्हाई, जी तेरे कोले आ लगे। वे हानियां वे दिल जानियां, तू नेड़े नेड़े रह ना दूर किते जा। भुल गए ये सारी दुनिया कि तेरा ही नाम है बोलेगी ज़बान। तो दोस्तों, इस कार के अंदर हमने जो भी प्रोडक्ट्स यूज किए हुए हैं, इन डिटेल मॉडल नंबर के साथ में, फोटोग्राफ के साथ में, इस वीडियो के अंदर आपको दिखाई देगा।
आप उसका साउंड क्वालिटी भी सुन सकते हो. यूज द हेडफोन टू गेट द करेक्ट आउटपुट. एंड यस, वी हैव गॉट फ्यू प्रोजेक्ट्स रेडी ऑन द शेल्फ गोइंग ऑन. आपको अगर एक म्यूजिक का एक्सपीरियंस सुनना है, आपको वोचे 2 का जो एक्सपीरियंस सुनना है, आपको स्टेजिंग सुनना है, आप हमें जरूर विजिट कीजिए. टेक एन अपॉइंटमेंट ऑफ फ्रॉम अस. We will arrange a demo car for you to give you a perfect sound quality and value for your money.